जिसमें हमने यूज़ किया है एसएसडी वाला पीसी 10,000, सबसे सस्ता सबसे बढ़िया। और इसमें आप फोटोशॉप, कोरल ड्रा, बेसिक जितने सॉफ्टवेयर होते हैं वो भी आप यूज़ कर सकते हैं स्टूडेंट पर्पस से। और ऑफिस वर्क के लिए बेस्ट कंप्यूटर बिल्ड करने जा रहे हैं, फुल पीसी 10,000। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं हमने क्या क्या यूज़ किया है इसमें। सबसे पहले कैबिनेट दिखाते हैं। ये है कैबिनेट जेब्रॉनिक्स की जेब 183B ब्राउनो। इसे ओपन करके दिखाते हैं हम। ये है जेब्रॉनिक्स की ब्राउनो कैबिनेट। इसमें 2 USB दिया है, एक ऑडियो एक वॉइस। अब ये है हमने यूज़ किया है इसमें मदरबोर्ड जेब्रॉनिक्स का G41 जो कि DDR2 है। 775 सॉकेट LGA। इसमें एक SATA केबल होती है। इसमें हमने जेब्रॉनिक्स का G41 मदरबोर्ड यूज़ किया है। 2 स्लॉट वाला मदरबोर्ड है, 2 रैम स्लॉट हैं इसमें। और इसमें प्रोसेसर यूज़ करेंगे कोर 2 डियो प्रोसेसर, जो कि है 2.83 गीगाहर्ट्ज़, जो कि 4 कोर का प्रोसेसर है, कोर 2 डियो। रैम इसमें हमने यूज़ की है 2 GB की, 2 स्टिक किंगस्टन की, 2 GB DDR2, 2 रैम में यूज़ की हैं। ये 2 GB रैम है किंगस्टन की, 2 GB की, 2 स्टिक यूज़ की हैं। अब इसमें हम कूलर मैक्सोनिक का यूज़ किया है हमने, CPU कूलर।
जैसा कि आप लोगों ने देखा कि इतना हो गया। अब इसके बाद हार्ड ड्राइव की जगह मैंने यूज़ किया है एसएसडी एजाइल की 128 जीबी, जो कि एसएसडी की डिमांड बहुत है मार्केट में आज के टाइम पे। अब जितने लैपटॉप डेस्कटॉप जो आ रहे हैं वो एसएसडी ज़्यादा डिमांड है उनकी, तो उसको हमने यूज़ किया है। अब बारी है एसएसडी की। ये एजाइल की 128 इस बिल्ड में हमने यूज़ किया है। ये एजाइल की एसएसडी 128 है, जो कि हार्ड डिस्क के अकॉर्डिंग 3 गुना फास्ट रहती है। डेटा स्पीड जो इसकी रहती है हार्ड डिस्क की 200 MB पर सेकेंड और एसएसडी की 550 MB पर सेकेंड, जो एसएसडी हमने यूज़ किया इसमें। तो एसएसडी लगने के कारण ये सिस्टम जो है इतना फास्ट हो जाएगा कि 10 सेकंड में ओपन होगा, 10 सेकंड में विंडो ऑफ होगी, 10 सेकंड में ऑन होगी। तो चलिए हम लगाते हैं इसको एसएसडी, फिर आगे का हम दिखाते हैं आपको। तो अब हम इसको आपको सेटअप करके दिखाते हैं पूरा एलईडी के साथ, पूरा कंप्लीट। हमने एलईडी जो इसमें यूज किया है 15/6 जेब्रॉनिक्स की एलईडी है। चलिए आपको दिखाते हैं इसको ओपन करके। ये इसमें लैपटॉप वाली पावर केबल यूज़ होती है, वो निकलती है इसमें इसके साथ में। ये रही वीजीए केबल जो कि इसके साथ में एलईडी के निकलती है। ये इसका स्टैंड है, जेब्रॉनिक्स का मॉडल है, जेबेस्टर 15/6 एलईडी है ये। तो चलिए देखिए, ये होगी। अब लगाते हैं इसकी वीजीए केबल। हम तो भाई लोग हमने कीबोर्ड माउस जो यूज़ किया है वो आईबॉल का विंटॉप मॉडल है, जो कि 3 ईयर वारंटी पे रहता है। कीबोर्ड माउस कॉम्बो है यूएसबी। तो जैसा कि आप लोगों ने देखा कि ये पीसी पूरा बिल्ड होके रेडी हो चुका है। तो चलिए हम इसको ऑन करते, हो गया कंप्लीट पूरा पीसी बिल्ड। ये हमने ऑन किया। आईबॉल का कीबोर्ड माउस, जेब्रॉनिक्स की एलईडी। तो जैसा कि आप लोगों ने देखा कि आईबॉल का कीबोर्ड माउस यूज़ किया है जो कि 3 ईयर वारंटी पे है, और जेब्रॉनिक्स की एलईडी यूज़ किया है हमने, कैबिनेट, और 128 एसएसडी यूज़ किया है एजाइल की, और 4 GB रैम है इसकी। तो कम बजट में बहुत ही बढ़िया पीसी हमने बिल्ड किया है, जिसकी कीमत है मात्र 10,000 रुपये। कुछ हमारे भाई लोग जो ऐसे हैं जो स्टूडेंट अभी स्टडी कर रहे हैं, तो उनका इंस्टीट्यूट जैसे ज्वाइन किया, कंप्यूटर इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया, तो उनको बेसिक होम यूज़ के लिए एक कंप्यूटर चाहिए रहता है। जैसा कि बेसिक जो सिखाया जाता है जावा, कोरल और बेसिक फोटोशॉप जो लोअर वर्जन के होते हैं, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं इसमें, वो भी चलेगा। 4 GB रैम है और कोटोडियो प्रोसेसर है, 4 कोर का प्रोसेसर हमने यूज़ किया है इसमें, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो 10,000 में चीफ एंड बेस्ट पीसी हमने रेडी किया है। तो अब ये रेडी है, आप लोग बाय कर सकते हैं इसको। थैंक यू सो मच। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।